आज स्कूल रेनी डे ले छुट्टी मिली यार आम दुईटा यहाँ डाइक बुली बहुत दिन पर दुई लोग एकला एकला बहुत दिन पर डाइक बुली आज स्कूल छुट्टी द्वारा आम कौन शिक्षा मंत्री को बहुत बहुत धन्यवाद जरूर बहुत बार मौका मिली सागे बहुत सुंदर सुंदर परिस्थितिटा डाइक सबुआड़े आम झरना देखिए जो झरना बहुत जल्दी तुमको अपडेट देमु झरना काकड़ा है केता है आर केते गुरे आम झरना काकड़ा कलु पहुँची पार्लु कि ना पार्लु से झरना नहीं सब आप अपडेट मिलवा। इटा से जगह के पहुँचलु न रास्ता के आर आशुतोष ना देखी थी झरना लेकिन आज बहुत एक्साइटेड अच्छी झरना देखवा लगी इटा टिकी बाकी फुल्ली एक्साइटेड हो पार हला देखो झरना पैन मैंने आउे ऊपर बहुत जंगलिया रास्ता यहाँ गोटे आशुतोष पूरा एकदम निर्भय आगे बढ़ते लेकिन मतलब डर लगुच टे काड़ा हवा क्या लागड़ा झरना टे दिशी बसलान पूरा एकदम मस्त किसी ना मतलब लगुच जा हूँ आम गोटे खाली जगह खाली दिन गुटे आईचु ये गोटे बढ़िया एक्साइटमेंट देखी पारे आप आशुतोष पूरा एकदम पूरा वाह पूरा बढ़िया जगह है बोलछन मुई भी आज पूरा पैन वर्षा पर यहाँ आला पर बहुत बढ़िया मस्त झरना पूरा है ऊपर देखो पिला लोग जाऊन आउन इटा गोटे छुटिया झरना तोरा आड़ू आई बहुत मस्त पूरा फुल्ली एक्साइटेड छलिवा में तार है मतलब लगुच चप्पलटा हाथ धरी पकाले बहुत बढ़िया लगता देखो तो पैंटा पूरा पूरा मस्त होकर बाहर जाऊे पैंट भितर खेलतेल आशुतोष बहुत सुंदर झरना वर्षा मस पूरा एकदम हिडन ब्यूटी के झरना देखा हिरानपुर जाओ झरना पलिया तो बहुत मजा लगुच टॉप जगह बोले आपको तो लगे आपको तो लगे एंजॉय आशुतोष करूँ ना करवा बहुत एंजॉय करा आशुतोष सकाल बेलुड़ा गाधा मतलब लालानो जाई ना दिए और जाई ना भी हुए मतलब लालानो बहुत जोर पैन पड़ती बहुत जोर फाइनाली झरना पूरा एकदम मजा नहीं सारा पर आशुतोष देख लो जो मजा नहीं जे देखी पार देव एकदम गाड़ी उठा पूरा चकाचक होकर बाहरी जे मुई से हिसाब ना थी से गाधी ना पार्ली मुई गाधवार मोर भी इच्छा बहुत थिला आज गोटे झरना सरी आ गोटे झरना अच्छे आगड़े से भी देखी जाबार मन अच्छे जानी आईटा देखूँ आशुतोष क्या बोल आर गाधे के करबे आगे देखूँ काना हो